हेलो गाइस, क्या हाल चाल है। तो हम आज जैसे ही दुकान खोलते हैं हमारे पास आता है एक छोटा सा बच्चा भाई फ़ोन लेकर। बोलता है भाई हमारे फ़ोन का फोल्डर लगा दो। तो भाई उसका हम फ़ोन खोलते हैं और उसका हम फोल्डर लगाने लगते हैं। तो अभी मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ कौन है और उसको आपको दिखाता हूँ। तो ट्यूब लगाने के बाद हम क्रोम को रख लेते हैं 15-20 सेकंड के लिए, ताकि अपना जो ट्यूब है वो लेंस के अंदर ना जाए। तो अभी जैसे हमारे टाइम पूरा हुआ, हमने फोल्डर निकाला और फोल्डर लगाने लग फोल्डर लगाने के बाद हमने इसकी बॉडी को फिक्स किया। बॉडी को फिक्स करने के बाद हम इसको आपको चला करके दिखाएंगे। तो देख सकते हैं अपना फ़ोन ओके चल रहा है। और मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो ये है भाई वो लोंडा जिसका ये फ़ोन है गाइस। देखो कितना खुश